بسم اللہ الرحمن الرحیم، شب کرتے ہیں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم ٹو ایوری ون، ویلکم ٹو آور چینل انٹرٹینمنٹ ہب۔ آج میں آپ کے لیے جو ناول لے کر آئی ہوں اس کا تحریر کیا ہے سارا رضا نے، اور ناول کا نیم ہے سرسوں کا پھول۔ ناول شروع کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کر دیجیے گا اور دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ چلیے ناول شروع کریں۔ ہے آمنہ، کیا واقعی اینڈ میں سب ٹھیک ہو جاتا ہے؟ آمنہ کے ہاتھ دھلے کپڑوں کی بالٹی تھی، اس نے کان سے بہت جلد سانس پھڑکتے ہوئے بالٹی زمین پر رکھی اور اس کا چہرہ دیکھا جہاں الجھن بھری لکیر اور خوش امیدی جھلک رہی تھی۔ بغل میں شوہ اور سینے سے لگے خواتین میں انگلی پھنسائے وہ جواب کے منتظر تھے۔ آمنہ خاموشی سے کپڑے جھٹکنے لگی، وہ بہت زیادہ تھکی ہوئی تھی۔ پہلے سارا دن شہر جانے کی خواری، پھر بازار، پھر کالج میں فارم جمع کروانے کی پریشانی۔ گرمی نے جیسے سارے جسم سے نمک نکال دیا تھا، واتے کے ساتھ ہی غسل خانے میں گھس کے پہنا ہوا جوڑا اور تتر بتر برقع ساتھ ہی دور ڈالا۔ اب صرف سونے کی خواہش تھی۔ بولو نا آمنہ، کیا واقعی اینڈ میں سب ٹھیک ہو جاتا ہے؟ اس کے لہجے میں بے صبری تھی۔ شرن، آمنہ پوری طاقت سے کپڑا نچوڑ کر جھٹکا۔ اینڈ میں جو صحیح ہوتا ہے وہ ہو جاتا ہے۔ اس نے اگلا کپڑا زور سے جھٹک کر رسی پہ پھیلایا۔ یہ کیسا جواب ہے؟ ہمیں کیسے خبر ہو کہ جو ہوا وہ صحیح ہوا؟ اس نے برا منہ بنایا۔ اس کے لیے تھوڑے توکل، تھوڑی قناعت اور یقین کا سیرہ پینا پڑتا ہے۔ اچھی بری بات مان لینا پڑتی ہے۔ اس نے پیروں پر لگنے والی مٹی پر پانی بہایا اور اندر بڑھ گئی وہ پیچھے پیچھے۔ شہروں کے نسبتاً چھوٹے گاؤں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ یوں بھی بہت زیادہ تھا، اور جب اب لائٹ تھی تو وہ وولٹیج بہت کم۔ آمنہ نے چارپائی گھسیٹ کر بالکل پنکھے کے نیچے اور دھم سے لیٹ گئی۔ اس نے ابھی تک کلید کی۔ بہت تھک گئی ہو؟ ہاں بہت۔ وہ اپنے گلے بالوں میں انگلیاں چلا رہی تھی۔ پھر اس نے ہاتھ بڑھا کر بغل میں دعا شعا مانگا۔ اس کی حالت کتنی خراب ہو رہی ہے؟ اخبار چڑھا لیتی، مجھے کس پڑھنے کی جلدی تھی، شام کو چڑھاؤں گی۔ اور تم بھی ذرا اچھی حالت کا لاتی۔ اچھی حالت کا کہاں سے لاتی؟ اتنی مشکل سے ملا، چار دکانیں چھانٹی، پھر یہ گڑا گلا سڑا ملا۔ آمنہ نے بےحد خوفگی سے اپنے جدوجہد بتائی۔ ساری دنیا پڑھ لیتی ہے پھر ہمیں ملتا ہے پڑھنے کو، اس لیے ہم دنیا سے پیچھے رہ جاتے ہیں۔ اس کے لہجے میں ملال گھل گیا۔ تو کیا ہوا، کہانی ہی تو پڑھنی ہوتی ہیں، کبھی کوئی قسط پرانی نہیں ہوتی، سمجھی؟ قسط وار کی بے چینی تو ہوتی ہے نا، کچھ سمجھی؟ اس نے منہ بناتے ہوئے نقل اتاری۔ آمنہ نے سنی انسنی کر دی۔ دراصل آمنہ، ہم سب انجام جانا چاہتے ہیں۔ دنیا کا کوئی خوف اس سے بڑا نہیں کہ آنے والا وقت کیسا ہوگا۔ ہم آنے والے وقت سے اتنا کیوں ڈرتے ہیں؟ زندگی آئے گی، کیسے رنگ دکھائے گی؟ کیا وہ پا سکیں گے جو ہمیں چاہیے؟ کیا وہ کھو جائے گا جس کے بغیر ہم نہیں رہ سکتے؟ ایسی باتیں وہ لوگ کرتے ہیں جو اللہ پر یقین نہیں رکھتے، جبکہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ نرمی سے سمجھاتے ہوئے آخر میں آمنہ کے لہجے میں سختی آ گئی۔ پتہ نہیں کیسی بے چینی ہے میرے اندر، تمہیں پتہ میں ہمیشہ ایک ہستی مسکراتی تحریر پڑھنا شروع کرتی ہوں، سب اچھا اچھا، اور جیسے کردار مشکل میں پڑھتے ہیں میرے پیٹ میں گراہیں پڑھنے لگتی ہیں، حالت خشک ہو جاتا ہے، اور پھر میں جلد جلدی پلٹ کر اینڈ پر ڈالتی ہوں۔ اگر سب ٹھیک ہو جائے پھر الٹی کہانی پڑھتی ہوں، تسلی ہو جانے پر دوبارہ شروع سے۔ وہ عجیب بے بسی سے بولی۔ آمنہ چرپائی پر اٹھ بیٹھی۔ تم اپنے اندر اتنی برداشت، صبر، تحمل پیدا کرو اور کرداروں کے ساتھ سفر کرو، ان کے دکھ سکھ کو محسوس کرو، تمہیں صبر اور برداشت پیدا ہوگا، میرا دعویٰ ہے۔ آمنہ یقین سے بولی اور وہ بے یقینی سے اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ پتہ نہیں آمنہ کے بتائے ہوئے اتنے آزمودہ علاج کو اس کا کرنے کا ارادہ تھا کہ نہیں۔ آمنہ کروٹ بدل کر لیٹ گئی۔ وہ بے چت لیٹ کر پنکھے کو گھورتی رہنے آ جانے کب آنکھ لگی۔ کڑیے، کبھی میری ایک آواز بھی سن لیا کرو۔ دادا جی غصے سے بھری لاڈی ٹیکتے ان کے سر پر پہنچے۔ آمنہ نے زبان دانتوں تلے دبائی۔ اسے وہم تھا کہ دادا کی آواز آ رہی ہے، مگر وہ زور و شور سے ہانڈی بھوننے میں لگی رہی۔ یہ چمچ کے شور میں پتہ نہیں لگا۔ دادا جی آپ بتائیں کیا بات ہے؟ بات تو میں بھول گئی۔ تو ہانڈی نہیں بھون رہی تھی نا، یہ ویلی منجی توڑ رہی تھی نا، تجھے میری آواز نہیں آئی؟ آئی تھی دادی جی، مگر میں نے سوچا آپ آمنہ کو بلا رہی ہیں۔ اس نے ہٹائی سے کہا۔ نہ، میں نو تجھے ہی بلاؤں گی، یہ تو ہانڈی بھون رہی تھی۔ دو ہی کڑیاں ہیں گھر میں، منو وڈی تے تو چھوٹی، تو میرا نام لے لیا کرے نا یمنا، مگر بس آپ کے اوپر تو 19 سال سے چڑھا ہے نہیں، دو لڑکیاں اور اوپر سے یہ نک نیم منو وڈی تے میں چھوٹی۔ اگر آپ یہ نہیں کہہ سکتے تو مانی کہہ دیں، میں نہ کہتے یمی کہہ دیں، مگر مجھے منو نہ کہا کریں پلیز دادی جی۔ اس نے تیز تیز کہتے ہوئے آخر میں ہاتھ جوڑ دیا اور لہجہ بالکل دھیما کر لیا۔ اندر سے بنے ہوئے گوشت کی ہانڈی نیچے اتاری، بڑی والی جلتی لکڑی نکال کر پانی کا چیٹا دیا، راکھ اور سفید کوئلے پر دودھ کی پتیلی رکھ دی۔ دادی کی دوائی کا وقت ہونے کو تھا، تھوڑی دیر بعد
नीम गर्म हो जाता दूध। यमी तो आइसक्रीम होती है, मैंने खाई है मीठी और ठंडी। वाह मगर आपा तुम तो उलट हो, कड़वी और गर्म। चलता कोयला, उसके छोटे भाई शहबाज ने जल्दी पर तेल छिड़का। कड़वी और गर्म, ठहर शहबाज। इसने इटकिट से निगाह की और पास सब्जी की टोकरी रखी थी, टमाटर प्याज लहसुन और बड़ी बड़ी हरी मिर्चें। उसने अगले पल 12 साल के भाई को काबू में किया और उसके बचाव की सारी कोशिशों को नाकाम बनाते हुए उसके दांतों और होंठों पर हरी मिर्च रगड़ी। आमना के बीच बचाव और दादी की लाठी की हरकत में आने से पहले वो शहबाज का काम तमाम कर चुकी थी। हाय मैं मर गया, हाय मैं मर गया, हाय मेरी अम्मा, हाय मन्नो बाजी मैं गया। वो तड़प रहा था, कुछ सच कुछ झूठ। वे तेरा कख ना जावे मन्नो, वे वीर दुश्मन। हाय कैसा मेरा पोता तड़प रहा है, मुकर रहा है दादी मुकर मक्कर। इस पर खाक असर ना हुआ, आमना आगे बढ़ी, पतीली का कच्चा दूध शहबाज के होटल पर लगाया। उसने भी सहरा प्यासे की तरह गुट गुट चढ़ा लिया, आस्तीन से मुसाफ किया। अब वो आमना की देवी शक्कर मुंह में भर रहा था। वीर सरदा दुबट्टा इज्जत मान और तो उसके दुश्मन हक हक उड़िया। दादी जी अजत हैरत से उसकी लापरवाही को तक रही थी। नींदू जी एक बार भी ख्याल नहीं आया भाई का, कैसे मिर्च मल दी। दादी को गुस्से से ज़्यादा हैरत थी। हाँ मल दी और आइंदा भी इसके मुंह को भर दूंगी जो मुझे तंग किया। मैं नहीं हूँ किसी की बहन। वो तन तनाते हुए अंदर बढ़ गई। शहबाज ने मजीद शक्कर मुट्ठी में भरी और बाहर को लपका। दादी ने पल्लू से बंदा पान का सिक्का भी दिया। आमना ने दादी को पानी का गिलास दिया। आप कहने क्या आई थी दादी जी। उसने उनकी तबीयत के पेशे नज़र ध्यान बटाना चाहा। नहीं कुड़िए कहना क्या, सब भूल भाल किस कुड़िए के सियापे में, लेकिन तू तो बता ये इतने गुस्से में क्यों है। दादी ने आमना को रास्ता अंदाज में घूरा। वो दादी जी आमना हकला गई, वो अब्बा जी के साथ वहाँ जाना चाहती है। वहाँ कहाँ, दादी ने ना समझी से पूछा। वे हाड़ी, उसने रुख फेरते हुए अटक कर बताया। हाँ तो मैं भी यही कहने आई थी, सब भुला दे, बुला जरा इसे मनु। एक गल सुन कुड़िए, फिर उसकी तम्बी याद आई। यम्मी बेटी धी रानी, चली जा अपने ताए के साथ, इधर आ मेरे पास। आमना भी मोड़ा घसीट कर बैठ गई, जुमना का मुँह सूजा हुआ था। तो चली जा अपने ताई के साथ। पहले ज़माने में तो ऐसी गल बात पसंद नहीं करते थे, मगर अब ये नया ज़माना है, जा तू भी देख। अब तुझे कुछ गुस्सा करके समझाऊँ तो तेरी माँ अल्लाह बख्शे याद आती कि सोचे मेरी बच्ची का पीछे ख्याल नहीं किया। देख पुत्र मैं एक बारी देखा ही पे तसली कर ली, मुझे तो सब अच्छे लगे। हमारे जैसे ही लोग हैं, सफ़ेद पोश इज्जतदार, मुंडा भी चंगा है, ऊंचा लंबा और चौड़ी काठी, घर बार भी सब चंगा है। जा तू भी देखा, अगले शहर में रहते हैं। हाँ मगर ये पता ना लगे कि तू खास उन्हें देखने आई है। कह देना फूफी से मिलने आई थी और अदब लिहाज से रहना, चुन्नी सर पर बकल मार के रखना, मुंडा भी देख लेना, मगर सलाम दुआ। भले से तेरा बहनों ही बनने जा रहा है, पर बेटे जिसका खसम उसके रिश्तेदार सलाम दुआ करना, नज़र से नज़र मिलाकर बात ना करना, ना हंसी ना मजाक। इतनी हिदायतें मैं जाती ही नहीं ते फेर ना सही। दादी ने ज़ोर से लाठी मारी। आमना बेबसी से दोनों को देखने लगे। आमना बहुत खुशकिस्मत हो, उसने वाड़ी से आने की बात को 10वीं बार आमना को बताया। आमना अपनी फितरी मताना से मुस्कुराते रही। अब तुम्हारी जान छूट जाएगी इस कच्चे चूल्हे से। पातियों और बालन से वहाँ बड़े बड़े स्टील के चूल्हे लगे हैं, संगे मरमर का स्लैब, साफ सुथरा। फिर हम होंगे और जिकाल तुम्हें भी ये सब मिल जाएगा। आमना हमेशा से खुश उम्मीद थी। क्या खबर, उसने राख में छुपा देखता कोयला तिंकी की मदद से ढूंढ निकाला। अब फूंके मार मार कर उसके गहरे हल्के होते रंग को देख रही थी। रंग बदलती रोशनी उसके चेहरे पर दहक रही थी। फिर वही बेजकीनी की बातें, अल्लाह नाराज़ होता है। आमना ने तंबी की, अब वास मत शुरू कर देना, तुम भी घुन्नी हो। आखिर कब ये पूछोगी कि वो कैसे थे, मुझे पूछने की क्या ज़रूरत है, तुमने बता जो दिया खुद से। लो अब मैं बिल्कुल भी नहीं बताती, जुमना ने भी अहद कर लिया। फिर दौड़े देर बाद सब भूल भाल कर शुरू होगी, मुझसे अच्छी तरह से मिले। फिर कहने लगे, हमने सुना था लड़की इकलौती है साली के बगैर ही ज़िंदगी गुजरेगी, मगर मजीदा ताई पास बैठी थी, अब उन्हें इरादा बदलना बड़ा बड़ी मुश्किल से मुंह बिगाड़ कर दांत जमा जमा कर बोली। वे पुत्र इस साली का नाम ना लेना, ये तो खैर से चाचे की धी है, तेरी अपनी 4 बहनें हैं, उन्होंने भी सालियाँ बनना है, गलत रिवाज डालने की ज़रूरत नहीं है। मैं ना सुनूँ वो क्या कहते हैं, साली ते आधे घर वाली, ना साली पिनो दिया दे आधे कर को संभालेगी तो उसका घर संभालने इसकी माँ जाएगी। खबरदार, इतने बड़े ऊंचे लंबे अजीम भाई ऐसे चुप हुए कि फिर खुदा हाफिज भी अम्मा की बगल में मुंह देकर कहा। इस पर वो बोली, अब किधर मुंह छुपा कर खड़ा है, बहन पहली बारी कर आई है, सर पर हाथ रख, रुखसत दे। उन्होंने ऐसे हाथ रखा जैसे मेरे सर में करंट चलता हो। फिर मंजीदा ताई ने मुझसे 100 रुपया दिया और पता है मैंने क्या कहा, मुझे क्या पता क्या कहा, तुमको पता हो भी नहीं सकता। कंजूस बीबी आमना और वड्डी मन्नू, उसने बैग खोला जिसमें नए
नकुर ताज़ा इसी महीने की शुमारत है। अरे वाह, आमना की भी चीख निकल के, लाओ एक मेरा। पहले तुम चाय बनाओगे, फिर हम मज़े से छत पर जाकर पढ़ेंगे। यमुना, मैंने अभी चूल्हा ठंडा किया है, उसने मजबूरी बताई, दोबारा गर्म कर लो। सिलेंडर पे बना लो, उसने आसान हल पेश किया, गैस ख़त्म हो गई। हाय, यमुना के चेहरे पर नागवारी फैल गई। तो तुमने मंगवाए क्यों नहीं? अभी महीना ख़त्म होने में 4 दिन है, मैंने सोचा गुजारा कर लो, अबू पर बोझ पड़ेगा, अभी 4 दिन कैसे गुजरेंगे? उसका मूड सख्त ख़राब हो गया। वो इसी देहाती कल्चर की पैदाइश थी और मगर इस वक्त बुरी तरह से सबसे मुतनफ़िर। इसने डाइस डे लिहाज से छोड़ दिए, चाय पीने की बहुत ज़्यादा आदत थी और सिलेंडर का इस्तेमाल वह इसी मकसद के लिए किया करती थी। जब दिल चाहा उठकर बना ली। अच्छा, मूड ख़राब ना करो, मैं बना रही हूँ चाय। आमना ने लपक कर जग से पतीली में पानी डाला। माचिस से कागज़ के ढेर जो उसके मुकद्दर के मकसद के लिए करीब रखा था, मैं से कागज़ को आग लगाई, फिर हाथी अंदर रख दी। चौथी पांचवी भूख में चूल्हे में आग लग चुकी थी। उसने बहुत लगन से चाय तैयार की। मुझे इस चाय का जायका अच्छा नहीं लगता, यमुना ने बेचारगी से कहा। पूरे बिहाड़ी में तो गैस नहीं है मगर तुम्हारे ससुराल वाले महले में है, यमुना ने अपने दिल खुशखबरी दी। आमना फीकी मुस्कुराहट से हल्के धुएं को हवा में तहलील होता देखती रही। तुम्हारे जाने के बाद मैं खुद भी भूखी मरूंगी और सबको भी मारूंगी, उसने चाय का कप खत्म करने के बाद ऐलान किया। सर पर पड़े तो सब आ जाता है, आमना ने यूं ही कहा। यमुना वर्क पलट रही थी, उसके हाथ भी रुक गया। उसने गहरी निगाह से आमना का चेहरा देखा, फिर गंभीर लहजे में बोली, और मैं यही नहीं चाहती कि मेरे सर पर अनचाहे चीज़ों का बोझ पड़े। आमना, आमना, वो से पुकारती छत पर आ गई, जहाँ आमना कपास की सूखी शाखों को तोड़कर छोटे टुकड़ों में तब्दील कर रही थी। अब्बा जी 6 साल 6 माह का हिसाब रखकर इकट्ठी खरीद लेते तो छत पर जमा कर देते। रिहायशी इलाके में घुसते घर की छत पर ढेरों ढेर नजर आते, मजबूत शाखें अब्बा जी कुल्हाड़े से तोड़ देते। बग जरूरत आमना, बल्कि यमुना भी हजार बातें सुनाते हुए कुल्हाड़ा चला लेती। गैस ना होने के बायस बाजार से सूखा बालन खरीदा जाता, मिट्टी का तेल बहुत महंगा पड़ता था, गोबर की पाथियाँ भी खरीदी जाती और सिलेंडर भी रखे हुए थे। अब जिसको जिस तरह की सहूलत महसूस हो। दादी जी ने दो पेटियाँ भर कर रखी थी आमना के जहेज के लिए, न जाने कितने ज़मानों से पुरानी चीज़ें थी उनमें, कुछ 7 नस्लों का पुराना भरा सामान। दादी हाथों के कढ़े, गोल तकिए, सफ़ेद तकिए पर मोर और मोर के नीचे पंजाबी का शेर, आमना के जहेज की अहम चीज़, फिर दादी जी की अपनी शादी का बगैर इस्तेमाल शुदा सामान, फिर आमना की अम्मी की बेशुमार चीज़ें। यमुना इन्हें असारे का धीमा कहती। मैं तो कहती हूँ हम अपना ज़ाती म्यूज़ियम खोल लेते हैं, नसल दर नसल महफूज बरकरार, जहेज का सामान देखने बदबू आती है ट्रंक से। और तुम पागल, इस बुदा के बाकियात को लेकर ससुराल जाओगे, तुम खुद भी तमीज़ नहीं। वो इतने मोटे कपड़े की बेडशीट जिस पर सो तो करवट बदलने से जिस्म का रुआ उतर जाए। आमना हंसती रही, वो दादी जी की हाँ में हाँ मिलाना फर्श समझती थी। उसके नज़दीक ये सब चीज़ें बेकार और नाकाबिले इस्तेमाल थीं, इसलिए वो अपने हाथों के हुनर को बरकरार लाते हुए उजरत पर काम करती। फिर जो पैसे मिलते उसे आमना के जहेज के लिए चीज़ें खरीद कर रखी जाती। उसने खुद से ओनी बोनी फंदनों वाला मस्टर्ड और सब बेहद खूबसूरत बेडरूम सेट बना रखा था। और दादी जी तो क्या, आमना तक को खबर ना हो पाती कि अपनी ज़ाती पेटी में क्या क्या भरती रहती है। आमना दादी जी के साथ मिलकर घर चलाती थी और फितरतन कंजूस वाकई हुई थी, बहुत नाप तोल कर पैसा खर्च करती। कुछ पैसा भी कम था, जरूरत के लिए ना काफ़ी, फिर आसाइश और ताइश तो बहुत दूर की सोच थी। घर और बाहर के सो बिखेड़े थे, पैसा आने के रास्ते कम और जाने के बहुत ज़्यादा थे। दादी जी उम्र की इस दौर में थी जहाँ खुराक से ज़्यादा दवाई खाई जाती है, खाने से पहले की दवाई, खाने के बाद की दवाई। गुज़िश्ता 2 साल में यमुना की अम्मी का गुर्दों की बीमारी में मुबतला रहना उनका जिगर भी जवाब दे गया, उनके इलाज पर जमा जत्था लगा और फिर उधार और आखिर में खुद भी ना रही। विहाड़ी, मिलसी, बुरे वाला, लोधरा, जनूबी पंजाब के इस हिस्से में गुर्दे और जिगर के अमराज बहुत ज़्यादा थे। पानी उबाल कर पीना फिल्टर करने का सबसे आसान और सस्ता जरिया कहा जाता है, मगर गैस ना होने के बायस औरतें अपना बालन कभी भी सयाशी के लिए जला नहीं सकती थी, बस आखिरी पल गुर्दे वाश करते हुए जान दे देती। इस खत्ते में ज़राए रोज़गार भी बेहद महदूद और कम थे, नई फैक्ट्री अगर कहीं थी तो वहीं चंद अफराद ही खप सकते थे। फिर यहाँ के लड़के काफ़ी अरसा आवारा फिरने के बाद बड़े शहरों का रुख कर लेते जहाँ मौके मैसर आ जाते थे, और पढ़ लेने के वाले बहुत ज़्यादा पढ़ लेते हैं कि बड़े शहरों से वापसी का रास्ता ही भूल जाते। हर घर में बूढ़ों बच्चों और औरतों की तादाद ज़्यादा होती है जो हर माह आने वाले मनी ऑर्डर के इंतज़ार में 100 ज़रूरतों से दामन बचाते हैं, पर देश का दुख भी और बदले में मायूसी और नामुदी। उनके घर की दास्तान भी सबके जैसी थी, ये मेलसी का खेतों के किनारे बना महला था जो शहरी देहाती कल्चर का इम्तिजाज था। कम अपने वाले घर पसमानदा थे जो ज़रा 4 पैसे आ गए थे तो खेतों के दरमियान कोठी खड़ी कर ली थी। शहर तरक्की कर रहे थे मगर गुरबत
गांव को मजीद पसमानगी की तरफ ले गई। नई आबादियां बन गए, खूबसूरत बड़े बड़े घर, चौड़ी खुली सड़कें, बाजार शहर को मजीद फैलना ही था। कैद खत्म कर नई हाउसिंग स्कीमें बन रही थी, धड़ाधड़ बिक रही थी नई कॉलोनियां, मस्जिद, अस्पताल, स्कूल, पार्क और दीगर ऐसे ललचा देने वाली पेशकशों के साथ। आमना यमुना का घर पुराने इलाके में था, मेन रोड के तरफ में खेत थे जिनके दरमियान में चलती सड़क दरख्तों से ढकी थी, जिस पर मोटरसाइकिल और रक्शे चलते थे। कभी कभार लोडिंग गाड़ियों के कोल्ड स्टोर और मिनरल वाटर की फैक्ट्रियां भी थी। करीब ख्याल से ही था कि शहर आगे की जानब फैलते फैलते जब पीछे देखेगा तो उनका चक भी शहर में शामिल हो जाएगा, मगर अभी तक तो ये चक ही था। और यमुना को ये सब बहुत बुरा मालूम होता था। वो चाहती थी इस इतने बड़े अस्तबल को बेचकर शहर के बीच बाजार से नज़दीक को छोटा मगर अच्छा घर खरीद लिया जाए, लेकिन इसमें सबसे पहले जज्बाती तौर पर दादी रुकावट थी कि परखों का घर दादाजी के हाथ के बनाए हुए कमरे रिश्तेदारों से बढ़कर पड़ोसी। अरे कुड़िए, सब्र कर, तेरे भाई जवान होंगे फिर बनाएंगे ऐसे हवेली जैसा, तू सब्र कर ले। दादी जी उसके कोसनों और मुतालबात के जवाब में खूब ख्वाब दिखाती। ओह नो, हवेली छोड़ महल बना लें, मगर मेरे किस काम का, इसमें अपनी बीवी बच्चों के साथ रहेंगे, अपने मुँह से अपने मुस्तकबिल कैसा खुला तस्करा दादी जी के तलों तक को आग लगा जाता। बेशर्म बेहदायत, इसमें बेशर्मी की क्या बात, मेरी शादी नहीं करेंगे क्या मुझे, वो मुझसे इतने छोटे हैं, मुझे तो आपने साल दो साल में बाहर कर देना है। हाय उम्र की शर्म दिखा, शर्म की कमी, अगर जो किसी के कानों में पड़े तोबा तोबा। दादी जी गाल पीट लेती। यमुना बड़ी बेफिक्री से खलाओं में तकती। दादी जी उसे कहें हम अच्छा घर कहीं अच्छा घर भी बना लेंगे, बिल्कुल उसकी पसंद का, उसे कहीं जाने भी नहीं देंगे, तसली रखें। आमना ने माँ का शिनासी का मुजाहरा किया। दादी जी के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गए थे। और के बिल्कुल ठीक, क्या मतलब मेरी शादी नहीं करनी, वो खौफ से उछल पड़ी। करनी है क्यों नहीं करनी, मैं कोई ज़मींदार हूँ तो तुझे घर बैठा कर तेरी पेटी कब्जे में करनी है। अल्लाह नबी सल्लम का हुक्म है कि सबकी करूँगी, पर तुझे इस हवेली में रखूँगी मेरे सबसे प्यारे पोतरे की बोटी बनाकर, तू ही मालकन होगी घर की, दी भी नाले नूबी। दादी जी के लहजे में शक्कर घुल गई। तस्वर की आंख से जो देख रही थी यमुना झटके से उठ खड़ी हुई। खबरदार जो ऐसा भी सोचा, मैंने पहले ही कह दिया था और ये तुमने वामना की तरफ मुड़कर कराई, तुमने दादी जी के कान भरे हैं ना आमना, तुम मेरे हाथ दो। उसने धुले हुए कपड़ों का ढेर आमना पर उलट दिया। वो चारपाई पर मुंह के बल गिरी। आमना की हंसी दादी की पोपली हंसी से मिल जाती। यमुना पैर पटखे रास्ते हैं, बड़ी चीज़ों को ठोकर मारते आगे बढ़ जाती। दादाजी के बनवाए हुए तीन कमरे, एक दादी जी का, दूसरा स्टोर, तीसरा लड़कियों का, बाद में ताया जी ने भी दो कमरे बनवाए थे। जब तक ताई जी और यमुना की अम्मी जिंदा थी वो इनके लिए थी। अब खाली वैरान, कभी यमुना का लोहर पढ़ने वाला भाई एजाज आ जाता तो रहता, और जब छः माह बाद एजाजी छुट्टी पर आता तो एक कमरा उसे मिल जाता, मगर वो ज़्यादातर दादी जी के साथ उनके चारपाई पर वह गुजारता, फिर आमना के साथ उस ऊँचे जबूतरे बैठ कर उससे बातें करता रहता जो किचन के साथ था। और ये आमना और एजाज के पसंदीदा जगह थी। यमुना को शदीद तरीन चिड़, बल्कि अपने इस ओपन किचन से नफरत थी। ये हमारा कल्चर है यमुना, आमना नरमी से समझाती। ओह नो, अच्छी चीज़ है ही नहीं तो इस बुरे कल्चर को कहकर गले में बांध लो, वह दरमी से कहती। इस गिट सब घर ऐसे ही, आमना बोलती, सब खुश हैं, कोई ऐसे नाभों नहीं चढ़ाता। किचन बना भी लें तो सिलेंडर वाला चूल्हा ही रखा जा सकता है, वहाँ लकड़ी या पाठी तो जल नहीं सकती, धुएं से मर जाए पकाने वाला, इसलिए यहाँ खुले में बनाते हैं, धुआं उड़ जाता है। तुम कोई बच्ची हो या पहली बार ये सब देख रही हो, जो मैं तुम्हें खोल खोल कर समझाऊँ। आमना आखिर में खफा हो जाती, मगर आगे भी यमुना थी। हाँ तुम्हें यही सब नज़र आएंगे, माँ से जरीना का घर तो नज़र नहीं आता, उस आरती शौकत का। उसके मुँह से आग भरे जुमले निकले, खुदा के लिए मनो। आमना भी गुस्से में भर गई। माँ से जरीना के घर की घर तीन बेटों की दुबई की आमद नहीं आती, वो शहर लौट में जाकर घर भी बना सकती हैं, उससे भी बड़ा। उधर सास ससुर के मुंह यहाँ बैठे हैं, अब आंख बंद के तब वो आर्थिक चौकत, उसकी ज़मींदारी और फिर कारोबार, हमारा उनसे क्या मुकाबला। बजी की आमद ने कुल 10,000, तुम्हारे अब्बा कभी काम किया कभी नहीं, बीमार बंदे, फिर सर पर चढ़ा कर्जा, एजाज के सारे तनख्वाह साथ आती है इधर निकल जाती है, ऊपर से एजाज की पढ़ाई का इतना पैसा खर्च हो रहा है, शहबाज अभी छोटा है, दादी जी हर बार डॉक्टर के चक्कर में सब कसर निकाल देती हैं, ऊपर से मेरी शादी तैयार मेरे बस में हो तो इसी हलिए में जो जैसे की बुनियाद पर चली जो, मगर हमारा कल्चर जहेज की एक एक चीज़ वहाँ ससुराल में जाकर ढेरों चरपाइयाँ बिछा कर उस पर सजानी लाजमी है, जेवर, कपड़ा, बर्तन, बिस्तर, शलवार में डालने वाले नाड़े तक को सुर्ख डब्बे में सजाया जाता है। मैं तो सोच सोच कर खुद को मुजरिम समझती हूँ कि अब्बा जी और दादी जी ये सब कहाँ से करेंगे फर्नीचर और खाना, इसके अलावा इस पे कयामत की महंगाई, और तुम इतनी समझदार अक्लमंद और जिस सामने की खुली बात है जानबूझकर इग्नोर करती हो, खुद भी तपती जलती हो और हमें भी जलाती हो खामखा।
आमना अमूमन इतनी लंबी बात नहीं किया करती, मगर आज उसका सबर का पैमाना लबरेज हो गया। आमना उसके ताए की इकलौती बेटी, उससे 5 साल बड़ी थी, मगर दोनों की बहुत दोस्ती थी, मोहब्बत थी। आमना माँ की तरह उसका ख्याल रखती, वो भी इतना ही एहतराम देती। आमना की अम्मी उसके बचपन में ही दौरान जिसकी फौत होगी, पैदा होने वाली बच्ची भी 1.5 माह बाद ही ख़त्म होगी। जुमना की अम्मी ने जेठानी के दोनों बच्चों को बड़े आमना और बड़े एजाज को अपने बच्चों की तरह पाला। कोई बाहर का बंदा जान ही नहीं सकता था कि ये दो भाइयों की औलाद है। आमना ने मैट्रिक किया और जुमना की अम्मी बीमारी के बाद वही घर संभालती रही। जुमना की अम्मी ने 6 साल बिस्तर पर गुजारे। आमना ने दिन रात उनकी खिदमत की। 2 साल पहले वो दुनिया से रुखसत हो गई तो आमना ने प्राइवेट इंटर का फैसला किया। अब उसके फाइनल पेपर्स भी हो गए। जुमना की अलग कहानी थी, वो पढ़ाई में बहुत तेज़ थी, शौकीन भी थी, मगर मैट्रिक के बाद 2 साल पहले माँ की शदीद बीमारी फिरते काल ने उसे थोड़ फोड़ दिया। हर शे से जियो चार्ट हो गया। अभी 3रा साल था। आमना के भी इंटर कर लेने के बाद वो किसी हद तक माइल हुई थी, तब साथ जाने का मसला था। साथ की वाहिद लड़की फरीदा आगे निकल चुकी थी। प्राइवेट करना उसे पसंद नहीं था, पता नहीं क्या ठान कर बैठी थी। दादी चाहती थी वो पढ़ाई शुरू करते, उससे उसके मिजाज पर अच्छा असर पड़ेगा। हालांकि अब करीब आमना की शादी के बाद उन्हें घर में तन्हा रहना पड़ता, उसे इनके साथ होना चाहिए था। बजी सुबह मंडी जाते तो शाम के बाद लौटते। उधर जुमना के बाद अबू जी धागा बनाने की फैक्ट्री में काम करते थे, वो भी सुबह सवेरे निकलते फिर रात के खाने पर ही पहुँचते। शहबाज सुबह साइकिल पर मेलसी के गवर्नमेंट स्कूल जाता, 3 बजे की वापसी। ऐसे में आमना की शादी के बाद जुमना का कॉलेज नामुमकिन सी चीज़ था, मगर दादी जी फैसला किए बैठी थी कि सईदा के साथ जुमना भी दाखिला लेना है। खालिद जैन शैतान का घर। जुमना सारा सूरत हाल से वाकिफ थे। दिल के किसी खाने में ये भी ख्याल था कि वो पढ़ लिख कर अपनी ज़िंदगी सुधार सकती है, मगर दादी जी को अकेला छोड़ना। दादी जी ने कहा भी कि वो अपनी हम उम्र सहेलियों की ड्यूटी लगा देंगे। घंटे घंटे बाद हर सहेली उनके पास बैठेगी और मिरासियों की बहू को बाकायदा पैसे दिए जाएंगे। वो 3 से 4 घंटे दादी जी के साथ रहेगी और खाना वगैरह पकाएगी, मगर सोचने और करने में फ़र्क होता है। फिर पकाने के लिए किसी की भी खिदमत ले जाती, उसे पैसे भी देने पड़ते। दादी जी साफ कहती, कुड़िए तू कॉलेज जाए ना जाए, आमना के बाद मैंने भूखो ही मरना है, मुझसे लिखवा लो। लोग पूछेंगे बूढ़ी कैसे मरी, कह देना 4 दिन से रोटी नहीं मिली। तो सुन ले आमना। आमना कानों को हाथ लगाती, तोबा तोबा। जुमना वॉकआउट कर जाती। दादी अपने बयान पर डटी रहती ना, इसमें तोबा किस बात की, पहले इसने मुझे 100 बातें सुनानी है। गैस नहीं है, मुझे चूल्हा पसंद नहीं, मुझसे आग नहीं जलती। फिर शर्मा शर्मी उठ भी गए तो जितनी देर में इसने चूल्हा जलाना है मैंने बुझ जाना है। आमना की जोर से हंसी निकल जाती, उठ कर उन्हें बाहों में ले लेती। ना दादी जी, जुमना दिल की बुरी नहीं है, अभी कम उम्र और ना समझ है। आपके खातिर तो आग में भी कूद सकती है और आप आग में कूद सकती है, और ना पहले आग जला तो ले। उसके साथ कुड़ियों के 2 बच्चे हैं, इसका हाल देखो। वो आमना को याद दिलाती, तो आप मेरी शादी भी कर देती इसके साथ ही, तो मैं भी 2-4 बच्चे पैदा कर लेती, 2-2 की जोड़ियाँ। अब बगैर शादी के इसका मुकाबला तो नहीं कर सकती। जुमना तनपन करती अंदर आई। तोबा तोबा, तेरा बेड़ा गर्क हो जाए जुमना। जुमना, दादी जी का चेहरा सुर्ख हो गया। पहले तेज़ी से उठने की कोशिश की, मगर ये मुश्किल था। सो पहले अपने तकिए के पास रखा दवाई को थैला उसके सिर में फेंका, फिर सख्ती और आखिर में अपनी लाठी फेंकी। आमना की हंसी उसका सांस रुक रहा था और जुमना को अभी भी अपने जुमले का एहसास हुआ। आमना से बाहर जाने का इशारा करते हुए दादी से लिपटी उन्हें पुरसकून कर रही थी। दादी जी इर्द गिर्द की निगाह करके और चीज़ों की तलाश में थी। नीचे पड़े जूते उठाकर उसे मारना चाहती थी, मगर आमना की गिरफ्त सख्त थी, वो फड़फड़ा कर रह गई। तुमने किसको ख़त लिखा है, ये कराची में कौन रहता है और तुम इसे कैसे जानती हो, कौन? शहबाज की आंखें उबल रही थी। वो किचन के चबूतरे पर खड़ा ख़त लहरा कर दादी जी को बतवाजा करना चाहता था। दादी जी के कान खड़े होकर आमना आटा गूंद रही थी। मैंने खामा खा तुम्हें पकड़ा दिया, अब्बा जी को ही दे देती। जुमना ने चील की तरह उछल कर उसके हाथ ख़त ले लिया। कराची वाला ख़त दादी जी के लिए भी शक में मुबला करने का बायस था, मगर दादी जी ने लम्हे में 2 बातें सोची। पहला, आमना का मुस्कुराता चेहरा, मगन चेहरा, उन्हें आमना पर खुद से ज़्यादा एतबार था। दूसरा, ख़त ऐसा वैसा होता तो जुमना बाप या भाई के हाथ क्यों पोस्ट पाते, सो सब ठीक है। वो दोबारा अपनी दवाई वाले थैली में मगन हो गया। मैं अब्बा जी का बताऊंगा, उसने मुँह पर हाथ फेरा 100 मरतबा, बल्कि ये ख़त अब्बा जी ही पोस्ट करेंगे, समझे तुम? जुमना ने ख़त लहराया और आमना आटा गूंद कर फारिग हो गई। गर्मियों के दिन थे, फ्रिज था नहीं, उसे 3 टाइम का आटा गूंदना होता है। शहबाज रात के हल्के खमीरे आटे के पराठे के साथ अंडा और चाय के 2 कप पीकर स्कूल के लिए रवाना होता था। अभी अब्बा जी और चाचा जी को भी जाना था, उसने मुर्गियों को बाहर निकाला। 7 दिन अंडे भी, अंडे पाले, इनकी खुशी से चेहरा रोज चमकता था। आमना ने हरी प्याज 2 अंडों में मिलाकर हमेशा बनाया और जुमना को इशारा किया कि वो अंदर कमरे में रखे सिलेंडर पर आमलेट बना कर ले आए। वो भी फरमाबरदारी से अंदर घुस गया। फूला हरा सफ़ेद आमलेट, दही का प्याला, रात की भिंडियाँ, लसूड़े का अचार और पराठा चाय। अब्बा जी, दादी जी, अबू जी, आमना और जुमना ने नाश्ता किया। जुमना ने अपना खत निकाल कर अब्बा जी को दिया। उन्हें ख्वाजा एंड सन्स के ख्वाजा की तरह
याद करवाया बल्कि रटवाया कि ख़त किस तरह लेटर बॉक्स में डालना है। समझ गए ना बजी, पुत्र समझ गया। हर माँ एजाज को ख़त डालता हूँ, मुझे ख़त डालना आता है। वह भूले भोला मुँह बना कर बोले। आमना हंसती, यमुना झीमकी। आमना के मुँह से चाय फुहार की सूरत गिरी। उसने जल्दी से पल्लू से होठों पर रखा। फरीदा अपने स्कूल के उस्तानी के 300 कढ़ाई के लिए दे गई थी। यमुना ने हफ्ते में पूरे कर दिए। 1100 रुपये मिले। उसने 1000 का नोट पेटी में गायब किया और 100 रुपये डायरीज के लिए फरीदा को दे दिए। खुदा अदा करके 10 तारीख के बाद शुमारे मिले। उसने जोश भरे अंदाज में वर्क पलटे। एक बार देखा, दो बार, से बार, कुछ भी नहीं। मेलसी ही के इलाके से किसी और कार्य का खत शायद शामिल था, मगर दोनों जगह उसके खत नहीं थे। वो शदीद मायूसी और बाद में गुस्से का शिकार हो गई। हर चीज़ पर गुस्सा निकाला। अमलन कोलन ज़्यादा कम वक्त थी आमना और शहबाज की आई। आमना को उसकी सारी भड़ास सुननी पड़ी और शहबाज से हिसाब के सवाल की गलती पर से खूब कूटा गया। मुझे पता है तुमने ऐसे ड्रामे करने, तो मैं तुम्हें ख़त लिखने ही ना देती। आमना चिढ़ गई। इतने प्यारे ख़त मैंने लिखे, तारीफ़ ही तारीफ़ है, फिर भी उसने नाक चढ़ाई। तुम पागल हो, कोई काम की बात पूछती? उल्टा पुल्टा ख़त लिखा होगा, आमना ने शिकवा किया। तुम्हारा जिक्र भी किया था कि आमना हमेशा पुराने शुमारे ला कर देती थी। अब मैं खुद नहीं खरीदूंगी। दादी के बारे में बताया था कि वो तो मना करती है मगर सख्ती से नहीं, लेकिन हम उनके सामने नहीं पढ़ती। पहले हमारी फूफो सुल्तान बीबी पढ़ती थी, उनसे आमना को लत लगी और आमना से मुझको। आमना हंस पड़ी। सारा महला तो हो गया, तुमने मुर्गी और हमारी मरजनी बकरी का जिक्र नहीं किया। कहा था कि दादी की बकरी फौत होने से पहले फरत इश्ताक के नावल की पूरी किस्त चबा ली थी और फिर मैंने उसे डंडे मारा था। पूरा नावल पढ़ लिया, वो किस्त आज तक नहीं पढ़ी। आमना की हंसी में शिद्दत आ गई। मुझे अंदाज़ा हो गया तुमने कैसा खत देखा होगा, वो शायद क्यों ना। यमुना अंदर कमरे की तरफ बढ़ गई, फिर शहबाज स्कूल का बैग ले बाहर निकले, फिर छत की जानब। अब क्या करने लगी, आमना ने आवाज़ दे नया खत लिखने लगी हूँ। उसने ऊँची आवाज़ में कागज लहराया। या अल्लाह रहम, आमना यही कह सकी। वाहड़ी से पप्पो सुल्तान बीबी आई थी। उस बार अहम मिशन पर थी। आमना की तारीख पर तबसरा होना था। कमेटी कब खुलेगी, लिस्ट बनानी थी और क्या क्या खरीदना बाकी है, किस किस को क्या क्या देना है और अब क्या क्या मिलेगा। पप्पो दादी के कान में घुसकर इधर उधर की तैयारियां बता रहे थे। दरअसल ये पप्पो रिश्ता पप्पो ने अपने शोहर के ताएजाद भाई अजीम से करवाया था। वो वहीं पप्पो के ससुराल बिहाड़ी में जॉइंट फैमिली में रहता था। 20 साल पहले उन्होंने बीच में दीवार करके अपना अलग बड़ा घर बनाया था। अजीम 4 बहनों का इकलौता भाई था। ताई मजीदा ने पप्पो की 15 साल शादीशुदा जिंदगी देख रखी थी। सब्र शुक्र तामर बर्दाश्त हर मुश्किल घड़ी में खानदान के साथ सबसे बड़ा रखने वाली आमना पप्पो का पट्टू थी। वो 2 साल पहले बड़े मां से मोहब्बत से रिश्ता ले गई थी। अब आमना की नंदे रुखसती में आमना का वलीमा था और देर आमना की नंद के ससुराल की जानब से थी और अब वहाँ भी हलचल थी। शाम को दादी की दोनों बेटियाँ बड़ी बेटियाँ खोली गईं। यमुना इस मौके पर अमूमन गुस्सा चढ़ता था मगर वो भी संजीदा बनी। ऊपर चढ़कर बेटी में घुस गया। वो सामान निकाल कर चारपाइयाँ पर पप्पो को देती जा रही थी। दादी जी लाठी टेकती खुद दरवाजे पर से अंदर से ताला डालकर आई थी। आमना की अम्मी के जहेज की शनील वाली आतिशी गुलाबी रजाइयाँ सफ़ेद सब्सारी वाले खेस हाथ की बनी रंग बिरंगी दरियाँ गद्दे अलबत्ता नहीं थे। दादी जी के जेज के देसी रुई के तकिए पप्पो सामान छांट कर अलग कर रही थी। चरपाई पर सिल्वर स्टील का पतीलों का सेट, एजाज का लाया हुआ हॉट पॉट सेट, कूलर, स्टील के बर्तन आमना की अम्मी के जेज के थे बल्कि बेशतर सामान उन्हीं का था। वो खूब अच्छा जेहेज लाए थी पर यहाँ ससुराल में दादी के घर की पूरी गृहस्थी थी। उनका सामान पेटी में रहा अब आज निकल रहा था। सिलाई मशीन, वाशिंग मशीन आमना के नान के देंगे, दादी जी ने बेटी को बताया। पप्पो मुतमईन हो गए। उसके मामे का फ़ोन आया था, कह रहा था आप जब मर्जी तारीख रखो, मैं अगले महीने भिजवा दूंगा। शाम तक सारा सामान निकाल कर देख लिया गया, बहुत कुछ मौजूद था, बहुत कुछ लेना था। ये चीज़ें ज़्यादा हैं, ये अलग कर दो, तुम्हारे काम आएंगे। दादी जी ने दूसरी चरपाई की छोटी ढेरी की जानब इशारा किया। ये हॉटपॉट के सेट डबल हो गए, ये रजाइयों के फालतू कवर हैं और ये स्टील का जग गिलास, ये भी तुम्हारे लिए। यमुना का चेहरा तन गया। मुझे ये सब नहीं चाहिए, वो आमना की बेटी को ताला डालकर खींच कर बोली। अच्छा चलो छोड़ो, एजाज को भी ये सब पसंद है, ये सब नहीं चाहिए। पप्पो ने दादी जी को मुस्कुराते निगाहों से देखा, वो अभी खुल कर मुस्कुराए। और मुझे एजाज नहीं चाहिए, यमुना ने दूसरी पेटी का ढक्कन यकदम छोड़ दिया और धड़क ढाक कुंडिया अंदर की जाने बंद हो गई। यमुना झाड़न चरपाई पर गोला बनाकर फेंकते हुए बाहर निकल गया और दादी जी ने बड़ी परेशान निगाहों से पप्पो के हैरान और आमना के शर्मिंदा होते चेहरे को देखा। जिस तरह अल्लाह ने रिक्स पानी बांध रखा है, उन्हें उस वक्त उस जगह से ना किस्मत से कम ना ज़्यादा जो लिखा है वो मिलकर रहेगा, इस तरह मुझे लगता है खुदा ने भी मंजर बांध रखे हैं। हमारी आंखों को इतनी खुशी, इतनी तरावट, इतनी वसत मिलनी है, ना ज़्यादा ना कम। ये तहद निगाह रेत है, सिर्फ दो रंग, मट्टी रेत का मटियाला रंग जो धूप में सोने से ज़्यादा लश्कारे मारता है। फिर आसमान जो कभी इतना नीला होता है जैसे किसी ने सफ़ेद चादर को नील दे दिया और फिर धूप बढ़ती है, सारा नील उठ जाता है। दब के खड़ा
आसमान दिन 12 बजे तो कभी आसमान की तरफ देखना ही नहीं कि इस वक्त सूरज खुद से आंखें मिलाने की इजाज़त कभी नहीं देता। हम सब सर झुकाकर हाथ के छज्जे आंखों को डांपे बजाय एहतराम में, लेकिन सूरज से डरते चलते हैं। आपको सहरा में रहना है तो सबसे पहले सूरज की हकमियत को मानना होगा। मेल से एक गर्म मैदानी इलाका है, तुम यहाँ की गर्मी बर्दाश्त नहीं होती। उस सहरा की गर्मी देखो तो तुम मेल से गर्मी को ट्रेलर कहोगे। फिल्म रोज़ हम देखते हैं। तुमने पूछा कि मैंने इतनी अच्छी बातें कहाँ से करना सीख लें। कहीं से नहीं, सहरा की तन्हाई आपको सोचना सिखा देती है। मैं तो फिर 12 जमात पास हूँ, तुम हमारे बावर्ची बामुश्किल मिडिल पास। बंदूक खान का खत पढ़ो तो अशश कर उठो मुस्तान सर हुसैन ताड़ और तुम्हारी वो राहत जबी की मंजर निकारे भूल जाओगी। उसने अपनी बीवी को खत लिखा। बदले में उसने पीर बाबा से बनू आकर तावीज़ और पानी भेज दिया कि खोचा बंदूक खान पर सहरा की चुड़ैल का कब्जा हो गया है। एक भी बात सीधी नहीं करता। फूल, खुशबू, हवा, बादल और रंग। सास सफ़ों का खत लिख दिया, ये ना बताया कि छुट्टी लेकर कब आएगा। बेटी का नाम तक ना बताया कि क्या रखना है। तुमको सहरा बहुत पसंद आ गया है। उमने सहरा खान ही रख दिया है और फ़ोन बंद। बताओ जब बंदूक खान का इल्मी कद वहाँ तक पहुँच गया जहाँ उसे कभी पहुँचना नहीं चाहे, तो फिर तो हम इश्क गजीदा हैं। कभी मेरा कोई ख़त उसे भी पढ़ा दो। शायद कतरा कतरा पत्थर में सुराख गर्दों से। बताओ मैं दिन मैं सूरज से आंख नहीं मिला पाता, मगर सारी रात चांद मेरे लिए टीवी बन जाता है जिसमें उसका हर सीन लाइव टेलीकास्ट होता है। और तुम्हें पता है सहरा का चांद तुम्हारे घर के चांद से बहुत बड़ा मालूम होता है। जब चांद की तरफ मुसलसल देखो तो फैल कर आसमान को ढांप लेता है। अब तुम सोचो मैं कितनी बड़ी यमुना रोज़ देखता हूँ। हाँ हाँ, इजाज़त दो, मैं छुट्टियाँ बचा कर रख रहा हूँ। अपनी जगह सबको भेज चुका हूँ। अब तुम शादी कर लो, यहाँ से तुम्हारे लिए कुछ लाना मुश्किल है। मेले में गया था, एक चोलिस्तानी कढ़ाई वाली चादर लिए। इसके अलावा यहाँ का लिबास घाघरा चोली है। मामूली इस खत को भी चांद रात में चांद की रोशनी में लिख रहा हूँ। यकीन नहीं आया, कर लो यार, तुम इस मंजर को तजुर्बा नहीं कर सकते। मैंने कहा ना, मंजर तजुर्बे हर शेख की तरह नसीब से मिलते हैं। दादी और चाचू की सेहत का बहुत ख्याल रखो। एजाज को भी खत लिखा है, शहबाज की पढ़ाई का ध्यान रखो। मैं उसे फौज में आला अफसर बनाना चाहता हूँ। बजी को सलाम से कहना मैं बहुत दूर से ही मगर हमेशा उनके साथ हूँ। तुम्हारे लिए ढेरों प्यार। उसे भी देना मगर भाई मैं सिर्फ तुम्हारा हूँ, याद रहे। अल्लाह ने कबान तुम्हारा भाई एजाज मतलू। आमना के चेहरे की हल्की से मुस्कुराहट फैल कर पूरे जिस्म पर हावी हो गई। उसने तुम्हारे इसका सांस भरते वक्त को एजाज के गुश्ता खत के ढेर में सलीके से जमा कर रखा और दीदा जदा ने गाँव से जुमना को देखा। वो बाजार डायरीज पढ़ने मगर थे, मगर आमना जानते थे कि एजाज का खत पढ़ते हुए जो रंग उसके चेहरे पर आया था यमुना से पोशीदा नहीं रहा था। उसने एक बार एजाज का खत पढ़ने से इनकार किया। पढ़ने के लिए और भी बहुत कुछ है, आमना ने दोबारा कहा नहीं कि हर चीज़ अपने वक्त पर खुद ब खुद हो जाती है। बकरीद के 7वें दिन शादी रख देगी और अब तैयारियां जोरों पर थी। यमुना को शॉपिंग करना थी और सबसे अहम आमना से जो पाकर करना थी। सो वो फरीदा और सईदा को लेकर सुबह सुबह बाजार चली गई। शाम के जब दादी जी होल होल करा दे रह गई तो वो लदी फंदी घर लौटी। यमुना ने किसी को भी दिखाए बगैर पेटी बंद कर दी। पता नहीं कौन सी आलम गालम चीज़ें खरीद लाई है, पता नहीं इसने कौन से चांद तारे खरीदे हैं। आना मुस्कराते रही, इसके कान पर झूना रेंगी। एजाज आ जाए तो घर पर सफ़ेदी फेर दे। वो चरपाई पर जो चित लेटी उंग रही थी जब दादी जी ने लाठी के सहारे घर की दीवारों को देखते हुए आमना से राय तलब कर रही थी। जी दादी जी, एजाज के दोस्त भी साथ मिल जाएंगे, मगर इससे क्या फ़र्क पड़ेगा। घर को सफ़ेदी के लिए सफाई की जरूरत है। इस ईंटों के ढेर को हटवा लें आप जरा। घर की पहली बेटी की शादी और चूना फेर लो। ओ नो, वो सोती बनी लेटी थी। लड़ाका अंदाज में उछल कर बोली आमना ने तवील लंबा सांस भरा। एक नई बहस शुरू, किस बात की ईंटें? खैर से बुनियादी डाल रखी हैं, कमरा बनाएंगे, ज़रा आमना से फ़ारग हो लें। दादी जी पूरा जनते, हाँ पहले अम्मी की बीमारी से फ़ारग हुए, फिर अबू जी की बीमार हैं, फिर फरागत का इंतज़ार, फिर आमना की शादी, फिर ज़रा मुकदमा जीत लें और आप मुझसे लिखवा लें। मुकदमा कभी जीत ही नहीं सकते आप। हकदार को हक दें, वो भी खुश, हमारे मसले भी हल हों। यमुना की सारे दिन की थकावट जबान के रस्ते निकले और दादी जी को मानो बिच्छू ने डंग मारा। तेरा बेड़ा गर्क ना ना, मुझे बार जाके दुश्मन लबने की क्या लोड़ है। हाय वे रब्बा हाय, कौन से हकदार और कैसे हकदार। दादी ने सीने पर 72 मारा। दादी जी आराम से आमना लपक कर उन्हें रोकने आई। तो मैं कौन सा गलत कह रही हूँ, आज हो या 50 साल बाद फैसला यही होगा। मैंने आपको फतवा भी सुनाया था अखबार से पढ़कर, यमुना डटी रही। हाय मेरे दिल को कुछ हो रहा है, मनो पानी दे। दादी जी की जबान सूख रही थी। आमना गिलास भरकर पानी लाए और यमुना का पैर पूरी तरह कुचला। खामोश रहने की इल्तजा, हटो जाली, में पैर चलाने लगी। आमना ने यमुना को छत पर भेजा और दादी जी को सहलाने लगी।